نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله واشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. ہر قسم کی تعریفات اللہ مالک الملک کے لیے ہیں جنہوں نے جنات اور انسان کو حقیقی معنوں میں اپنی بندگی اپنی پوجا اور اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. جنات اور انسان کی تخلیق کا حقیقی اور بنیادی مقصد یہی تھا کہ وہ بارگاہ رب العالمین میں آیا کریں, اپنی جبین نیاز کو مالک کائنات کی بارگاہ میں آ کے جھکایا کریں, اپنے دستے سوال کو کبریا کی بارگاہ میں آ کے پھیلایا کریں, اپنی کمر کو حالت رکوع میں اس کی بارگاہ میں آ کے ہم کیا کریں, اسی کی تکبیر کی صداؤں کو بلند کیا کریں, اسی کی تحلیل کے آوازوں کو جاگر کیا کریں اور اسی کے تسبیح گیت گایا کریں. چنانچہ ارشاد ہوا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے. حمد و ثنا کے بعد اربہ عرب انگنت اور بے شمار درود و سلام ہوں اس ہستی اقدس و مقدس پر کہ جن کا نام نامی اور اسم گرامی محمد کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ علیہ وصحابہ وبارک وسلم ہے. اللہ رب العزت نے امام کائنات علیہ الصلاۃ و تسلیم کو اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا, اور آپ کی ذات بابرکات کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت اور ان کی رہنمائی کا خوب بندوبست فرمایا. اللہ رب العزت نے امام الہدا علیہ الصلاۃ والتسلیم کی سیرت طیبہ میں طرح طرح کی خصوصیات کو ودیت فرما دیا تھا اور گوناگوں قسم کی صفات کو آپ کی ذات اقدس و مقدس کا حصہ بنا دیا تھا, اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ میرے آقا کی زندگی میں کوئی صبح ایسی نہیں آئی, کوئی شام اور کوئی رات ایسی نہیں آئی, دکھوں کی کوئی گھڑی اور شکر لمحہ ایسا نہیں آیا جب مالک کائنات نے اپنی تائید کو اپنی نصرت کو رب کی اپنی حمایت کو آپ کے شامل حال نہ فرمایا ہو. اور ان تمام باتوں سے بڑھ کر یہ کہ عرش کے رب نے اپنی آخری کتاب حمید کو سید العرب والعجم امام المتقین والابرار حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے البتر پر نازل فرما دیا تھا. اسی کتاب حمید کے ایک انتہائی اہم عنوان کے حوالے سے میں اپنی چند گزارشات کو آپ حضرات کے گوش گزار کرنے کے لیے جا رہا ہوں. حضرات گرامی قدر, کامیابی کا مادی تصور اور دنیاوی تصور آپ کے سامنے ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ دنیا والے کس کو کامیاب سمجھتے ہیں؟ دنیا والوں کی نظروں میں کامیاب آدمی وہ ہے جس کی بہت بڑی کوٹھی ہو, جس کی بہت بڑی مل ہو, جس کے پاس مربے ہوں, جس کے پاس بینک بیلنس ہو, جس کے پاس عہدہ ہو, جس کے پیچھے چلنے والے لوگ ہوں, جس کو زندہ باد کہنے والی ایک جماعت ہو. حضرات گرامی قدر, حقیقی بات یہ ہے کہ کامیابی کا یہ تصور جو انسانوں کی نظروں میں ہے یہ حقیقت کے اوپر مبنی نہیں ہے. تاریخ انسانیت کا مطالعہ کرنے کے بعد اور کتاب و سنت کے دلائل کے اوپر غور کرنے کے بعد یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ فقط حکومت اگر کامیابی کا معیار ہوتی تو فرعون کبھی بھی ذلیل و رسوا ناکام لوگوں میں شامل نہ ہوتا. اگر فقط سرمایہ ہی انسان کی کامیابی کا ضامن ہوتا تو قارون کا شمار ناکام اور نامراد لوگوں میں نہ ہوتا. اگر فقط عہدے کی وجہ ہی سے انسان کامیاب اور کامران ہوتا تو حامان ناکام لوگوں کی صف کے اندر کھڑا نظر نہ آتا. اگر فقط کمبار قبیلہ ہی انسان کی عزت, اس کے وقار اور اس کی کامیابی کی ضمانت ہوتا تو ابو لہب کبھی بھی ناکام اور نامراد لوگوں کی صف میں شامل نہ ہوتا.
हजरात ग्रामी कदर, मैंने जितने लोगों को आपके सामने जिनके नाम लिए हैं, ये तमाम के तमाम लोग मादी एतबार से इंतहाई मजबूत थे, इंतहाई ताकतवर थे, इंतहाई साहिब हैसियत थे, लेकिन इनमें से कोई बंदा भी कामयाब लोगों की फहरिस्त में अपना नाम दर्ज ना करवा सका। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये अपने मकसद तहलीक से गाफिल थे, जिंदगी गुजारने का सलीका और तरीका इनको उस अंदाज का मालूम नहीं था जो कामयाब आदमी का होना चाहिए, जो इनके जहन के अंदर आता, जो इनके सर के अंदर समाता, जिस चीज को ये दुरुस्त समझते उस चीज के ऊपर अमल करना शुरू हो जाते। अपनी हाइशात, अपना फलसफा, अपना नुक्ता नजर, अपनी सोच, अपने मामलात के तहत ये दुनिया के अंदर वक्त गुजारते रहे, लोगों के ऊपर जुल्म भी ढाते रहे, उनके हकूक को भी गसब करते रहे। हजरात ग्रामी कदर फिर वो वक्त भी आया जो हर इंसान के ऊपर आना है। अल्लाह तबारक व ताला ने इनकी अरवा को कबज कर लिया, इनकी रूहों को कबज फरमा लिया और हजरात ग्रामी कदर इनकी नाकामी का, इनकी नामुरादी का, इनकी रुसवाई का ऐलान खुद अपनी किताब के अंदर फरमा दिया और इस अमर का ऐलान फरमा दिया, अन्नारु युरजूना अलैहा गदुवम व अशिया, कि आग को सुबह और शाम आले फिरौन के ऊपर पेश किया जाता है और जब कल कयामत का दिन आएगा इनको अजाब शदीद के अंदर दाखिल कर दिया जाएगा। हजरात ग्रामी कदर वो चीज़ जो हकीकी मानों में वेट रखती है और जिसकी बुनियाद के ऊपर कामयाबी और कामरानी की जमानत मिलनी है, दर हकीकत कुरान मजीद ने हमें ये बात बड़ी ही वजाहत के साथ समझा दी है, फमन जुहजिया अनिन नार वउदखिलल जन्नत फकद फाज, जो आग से बच के जन्नत में दाखिल हो गया हकीकी मानों में कामयाबी उसी को हासिल होगी। जो जन्नत में गया लेकिन आग से बच के ना गया, हजरात ग्रामी कदर हकीकी मानों के अंदर वो भी कामयाब नहीं, गो अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह, वो बहुत से लोगों से बेहतर है, लेकिन हकीकी कामयाबी उसी को हासिल होगी जो जन्नत में इस शान के साथ, इस वकार के साथ, इस तमकनत के साथ दाखिल हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला ने उसको आग के शोले को भी नहीं लगने दिया। ला यस्माउना हसीसहा, अल्लाह तबारक व ताला कामयाब लोगों का जिक्र फरमाते हैं कि एक तरफ तो आलिम ये होगा कि जहन्नम धाड़ रही होगी, चीख रही होगी, चिल्ला रही होगी और मुजरमों को पकड़ने के लिए आवाज़ों को लगा रही होगी, लेकिन दूसरी तरफ वो लोग भी होंगे ला यस्माउना हसीसहा, कि वो लोग जहन्नम की आहट को भी नहीं सुनेंगे। हजरात ग्रामी कदर वो लोग जो अल्लाह के फजल करम से जहन्नम की आहट को सुने बगैर जन्नत के बागों में दाखिल हो गए, उनकी शान का क्या कहना, उनकी अजमत का क्या कहना, उनकी रिफत का क्या कहना। हजरात ग्रामी कदर अल्लाह तबारक व ताला ने सूरह नाजियात के अंदर कामयाब लोगों की जमीयत का भी जिक्र किया और नाकाम लोगों की जमात का भी जिक्र किया। अल्लाह तबारक व ताला ऐलान फरमाते हैं, फम्मा मन तगा वासरल हयात दुनिया फैनल जहीमा हियल मावा, वो शख्स जिसने दुनिया की जिंदगी को सब कुछ समझ लिया और तुगयानी का रास्ता इख्तियार कर लिया, दुनिया ही की जिंदगी के अंदर अपने आप को खपा दिया और इसी को अपना हद फेवलो आहर बना दिया, फैनल जहीमा हियल मावा, तो ऐसे लोग जहन्नमी होंगे। वम्मा मन खाफ मकाम रब्बी ही वनहन नफ्सानिल हवा फैनल जन्नत हियल मावा, और वो लोग जो अपने परवरदिगार के सामने खड़े होने से डर गए और अपनी हाइश को दुबा लिया, फैनल जन्नत हियल मावा, ये लोग जन्नती हैं। हजरात ग्रामी कदर जन्नत में जाने के लिए इंसान को अल्लाह तबारक व ताला के फजल रहमत को मुतवज्जो करने के लिए नेकियों की, नेक आमाल की ज़रूरत है, गुनाहों से बचाव की ज़रूरत है, नाफरमानी और इसियान से बचने की ज़रूरत है। चुनाचे अल्लाह तबारक व ताला इस हकीकत का ऐलान को यूं फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ये कहते हैं, फम्मा मन सकुलत मवाज़ीनहु फहुव फी ईशतिर राज़िया, कि जिसका दायां पलड़ा भारी हो जाएगा उसको हमेशा की खुशियाँ हासिल हो जाएंगी। वम्मा मन खफ्फत मवाज़ीनहु फउम्मुहु हाविया, और उसके मद्दे मुकाबल जिसका बायां पलड़ा भारी हो गया, नाकामी, रुसवाई, जिल्लत,
आग के अंगारे जहन्नम के दहकते हुए अंगारे, जहन्नम की वादी, जहन्नम की गहराइयां, ये सब कुछ उसके मुकद्दर के अंदर आ जाएगा। हजरात ग्रामी कदर, यहां मैं आप हजरात के सामने कुछ ऐसी बातों को रखने के लिए जा रहा हूं जो हम सब के लिए इंतहाई तवज्जो तलब हैं और जिनके ऊपर गौर व फिक्र करने के बाद इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व ताला हमारे साथ बेहतरी वाला मामला, इंशाअल्लाह हमारे साथ कामयाबी के रास्ते को चलाने वाला मामला जो है इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व ताला उसको हमारे लिए खोल देंगे। हजरात ग्रामी कदर, औलाद आदम के हिस्से दो हैं। एक हिस्सा तो वो है जो हर वक्त, हर आन, हर लहजा, हर लम्हा अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी की, उसकी ताबेदारी की जस्तजू करता है। गोया हिस्सा छोटा है, कलील है, लेकिन इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हर दौर के अंदर इंसानों की एक जमीयत ऐसी गुजरी जिन्होंने अल्लाह तबारक व ताला की रजा के हसूल के लिए अपने आप को वक्फ किए रखा, अपने आप को डिवोट किए रखा, हर एतबार से अल्लाह तबारक व ताला की ताबे फरमान रहे, अल्लाह तबारक व ताला की रजा के लिए जस्तजू करते रहे, सुबह के वक़्त, रात के वक़्त, दोपहर के वक़्त, शाम के वक़्त, हर हर लम्हे को अल्लाह तबारक व ताला की बंदगी के अंदर बिताने की जस्तजू करते रहे। इस तबके के लोग इतने हसास थे अल्लाह तबारक व ताला की रहमतों के हसूल के लिए, कानू कलीलम मिनल्लैल मा यहजऊन, कि उनको रातों को नींद भी नहीं आया करती थी, वो अल्लाह तबारक व ताला की गिरफ्त के एहसास से रातों को उठ जाया करते थे। वल्लज़ीन यबीतून लिरब्बिहिम सुज्जदम व क़ियामा, और इनकी रातें इस अंदाज में गुजरती थीं कि ये हालत सजदा में हुआ करते थे, या हालत रुकू में हुआ करते थे, या हालत क़याम में हुआ करते थे। सारी सारी रात जागने के बाद जब सहरी का वक़्त आता था तो इन ताबे फरमान लोगों के ऊपर हशियत इलाही का आलम यह होता था, व बिल असहारी हुम यस्तगफिरून, के वह सुबह के धुंधलकों के अंदर अल्लाह ताला से फिर भी माफियां मांग रहे होते थे कि अल्लाह अपनी बसात के मुताबिक कोशिश की, लेकिन सच्ची बात यह है कि कोशिश से कामयाबी नहीं मिल सकती जब तक आपका फजल शामिल हाल ना हो। हजरात ग्रामी कदर, ये खुश नसीब लोग थे जो अल्लाह की रजा के लिए जस्तजू करते रहे, काविशें करते रहे, कोशिशें करते रहे, और उसके मद्दे मुकाबले इंसानों का एक तबका ऐसा भी गुजरा जिन्होंने सुबह शाम अल्लाह की नाफरमानियां की, तुगयानी के अंदर लगे रहे, जिनाकारियों में पड़े रहे, फाशियों के अंदर पड़े रहे, शराब नोशी के अंदर पड़े रहे, बुख्तान की जिंदगी बिताते रहे, यतीमों के माल को गसब करते रहे, बहनों के माल विरासत को हड़प करते रहे। हजरात ग्रामी कदर, जिन्होंने झूठ का धंधा किया, जिन्होंने बुख्तान का धंधा किया, जिन्होंने इल्जाम तराशियों का धंधा किया, जिन्होंने गुनाहों की तजारत की, जो लहवल हदीस के अंदर पड़े रहे, जो आलात मौसीकी को बजाते रहे, जिन्होंने अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से आने वाली किसी बात को नहीं सुना, ना हय्या अल सला पे गौर किया, ना हय्या अल फला पे गौर किया। हजरात ग्रामी कदर, वो लोग जो मुखलिस थे, इंशाअल्लाह उनका अंजाम तो बखैर ही बखैर है, लेकिन वो लोग जिन्होंने 25 बरस तक, 30 बरस तक, 35-40 बरस तक नाफरमानियों के समंदर में गलताओं पीछा होके अपने वक्त को गुजार दिया, अपने वक्त को बर्बाद कर दिया, अपने वक्त को अकारत कर दिया, अपने वक्त को जाया कर दिया। हजरात ग्रामी कदर, मैं आपके सामने आज इस बात को दर हकीकत रखने के लिए जा रहा हूँ कि अभी भी वो कामिल नाकामी के रास्ते पे नहीं गए, अभी भी उनके लिए वापसी का रास्ता मौजूद है, अभी भी उनके लिए फला का रास्ता मौजूद है, अभी भी उनके लिए बचाव का रास्ता मौजूद है, अभी भी उनके लिए फतेह मुबीन का रास्ता मौजूद है, अभी भी उनके लिए अल्लाह की रहमतों का रास्ता मौजूद है, अभी भी उनके लिए फजल बे पाया का रास्ता मौजूद है, अभी भी अल्लाह तबारक व ताला अरहमुर रहीमीन होने के नाते, अल्लाह तबारक व ताला रऊफुर रहीम होने के नाते उनको अपने फजल अजीम के अंदर जगह देने के लिए आमादा तैयार हैं। हजरात ग्रामी कदर, कुरान मजीद ने इस उकदे को हल किया, कुरान मजीद ने मायूस लोगों के दिलों के ऊपर ढारस को रख दिया, कुरान मजीद ने बेताब लोगों की बेताबी को दूर फरमा दिया, कुरान मजीद ने बेचैन रूहों के करार की जमानत दी, कुरान मजीद ने अफसुरदा रूहों को खुशी का सामान फराहम फरमा दिया, कुरान मजीद ने भटके हुए लोगों को भी सिरात मुस्तकीम का पता बतला दिया, कुरान मजीद ने पस्तियों में गिरने वालों को भी बुलंदी का रास्ता समझा दिया, कुरान मजीद ने जहन्नम के रास्ते पे जाने वालों को भी जन्नत का रास्ता समझा दिया, कुरान मजीद ने बाएं बाजू पर चलने वालों के लिए भी दाएं बाजू के रास्ते को वाह फरमा दिया, कुरान मजीद ने तबाही के घड़े में घिर जाने वालों के लिए भी
अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फजल व रहमत से कामयाबी के रास्ते को हमवार फरमा दिया। हज़रात गिरामी कदर जब कुरान अज़ीम का मुतालिया किया, जब अहादीस तय्यबा का मुतालिया किया, तो ये अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से उकदा हल हुआ कि गुनाहों की जिंदगी बिताने के बावजूद, सारी की सारी जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी करने के बावजूद भी अभी भी ऐसे अमाल मौजूद हैं, अभी भी ऐसे रहमत वाले मामलात मौजूद हैं। अगर इंसान उस रास्ते को इख्तियार कर ले तो अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल व रहमत से उसकी हताओं को भी मुआफ़ फरमा देंगे, उसके गुनाहों को भी मुआफ़ फरमा देंगे, उसको अपने बंदों के अंदर भी शामिल फरमा देंगे। हज़रात गिरामी कदर दर हकीकत कामयाबी का रास्ता जो कि अमाल के वजन का रास्ता है, जो दाएं पलड़े के वजन का रास्ता है, जो गुनाहों से इज्तनाब का रास्ता है, जो नेकी के पचलने वालों का रास्ता है, हज़रात गिरामी कदर उस राह से तुम दूर रहे कोई घबराने की जरूरत नहीं है। हज़रात गिरामी कदर अभी भी कई ऐसे अमाल मौजूद हैं, अगर आप उनको बजा लाएंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपकी सारी हताओं को मुआफ़ कर देगा। हज़रात गिरामी कदर इस ज़मन के अंदर आम तौर पे सबसे पहले जिस रास्ते का जिक्र किया जाता है उससे आप तमाम लोग आगाह हैं, उसको मैं ज़मीनी तौर पे बयान करूंगा और अपनी बात को मजीद आगे बढ़ा दूंगा। हज़रात गिरामी कदर चलते चलते एक नुक्ते की बात मजीद आपके गोश गुदार कर दूंगा। हज़रात गिरामी कदर दीन याद का तालिब इल्म हूँ, कुरान मजीद का मामूली सा तालिब इल्म हूँ, हदीस पाक का मामूली सा तालिब इल्म हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह दुनियावी उलूम को पढ़ा है, इंजीनियरिंग को पढ़ा है, साइंस को पढ़ा है, बिजनेस मैनेजमेंट को पढ़ा है। हज़रात गिरामी कदर बिजनेस मैनेजमेंट के अंदर इस बात को पढ़ा है कि कारोबार के ऊपर जाने की वजह क्या है, उसके नीचे घिरने की वजह क्या है। हज़रात गिरामी कदर इंजीनियरिंग के अंदर इस बात के ऊपर गौर किया है कि दुनिया के अंदर कवानीन तबीयात किस अंदाज के अंदर चीजों के ऊपर गलबा पाते हैं। हज़रात गिरामी कदर लेकिन इसके बावजूद साइंस ने दिमाग को इस अंदाज के अंदर शिकंजा नहीं लगाया कि हर चीज का तजिया फकत साइंसी अंदाज में किया जाए। हज़रात गिरामी कदर आज कोई बीमारी आती है, लोग उसका तजिया फकत तिब्बी एतबार से करते हैं, रूहानी एतबार से नहीं करते। आज कोई जलजला और अगर सीलाब आता है, लोग उसका तजिया फकत साइंसी एतबार से करते हैं, रूहानी एतबार से नहीं करते। हज़रात गिरामी कदर आज कोई हमारे कारोबारों के अंदर जवाल की बात आती है, लोग उसका तजिया इक्तसादी एतबार से तो करते हैं, रूहानी एतबार से नहीं करते। हज़रात गिरामी कदर वो गुनाह जो हमारी आहरत को तबाह बर्बाद कर देने वाले, वो गुनाह जो हमें जिल्लत की गहराइयों में गिरा देने वाले, वो गुनाह जो हमें जहन्नम की आग में फिकवा देने वाले, वो गुनाह जो अल्लाह की अकूबत को दावत देने वाले, वो गुनाह जो आहरत के अंदर हमें तबाह बर्बाद कर देने वाले, हज़रात गिरामी कदर यही वो गुनाह हैं जो कोरोना वायरस को बुलाने वाले, यही वो गुनाह हैं जो बीमारियों को दावत देने वाले, यही वो गुनाह हैं जो अल्लाह के अजाबों को दावत देने वाले, यही वो गुनाह हैं जो वबाओं को लाने वाले, यही वो गुनाह हैं जो जलजलों को लाने वाले, यही वो गुनाह हैं जो तूफानों को लाने वाले, यही वो गुनाह हैं जो सीलाबों को लाने वाले, यही वो गुनाह हैं जो मईशत का जनाजा उठाने वाले, यही वो गुनाह हैं जो इंसानों के अमन को छीन लेने वाले, यही वो गुनाह हैं जो इंसानों के सुकूनों को गारत कर देने वाले, यही वो गुनाह हैं जो इंसानों की जिंदगी के अंदर से सुकून और इत्मीनान का हातमा कर देने वाले। तुम लाख तजिया मादी एतबार से करते रहो, जब तक तुम रूहानी एतबार से तजिया नहीं करोगे मसला हल नहीं हो सकता। डॉक्टर कई हमसे नाला हैं, वो कहते हैं जनाब हम वायरस की बात करते हैं, आप अल्लाह ताला की बात करते हैं। माहिर अर्जियात हमसे नाला है, दलदल आता है, वो कहते हैं हम जमीन की प्लेटों की बात करते हैं, आप अल्लाह के अमर की बात करते हैं। इक्तसाद वाली हमसे नाला है, इक्तसादियात वाले हमसे नाला हैं। हम मईशत की बात करते हैं, हम बैलेंस ऑफ ट्रेड की बात करते हैं, हम एक्सपोर्ट की बढ़ोतरी की बात करते हैं, हम इम्पोर्ट की कमी की बात करते हैं, हम जीडीपी की बात करते हैं, आप अल्लाह तबारक व तआला के अजाब की बात करते हैं। मैंने कहा मैं अपनी तरफ से नहीं करता, मेरे रब ने मुझे ये बात समझाई है, कलामुल्लाह के अंदर इस बात को बतलाया है, आपको भी बतलाया है, मुझको भी बतलाया है, हम सबको ये बात बतलाई है। कौमों के उरूज को पटा देने वाली चीज इंसानों की नाफरमानियां हैं, कौमों से उनके उरूज को छीन लेने वाली चीजें अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां हैं। हज़रात गिरामी कदर सबा की बस्ती के पास कितने खूबसूरत बागात थे, जब उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, अल्लाह ने सिलाबों के उनके ऊपर मुसलत कर दिया, अल्लाह ताला ने उनके बागों को बदसायका मेवों से तब्दील कर दिया। हज़रात गिरामी कदर वो कौन सी जात थी जिसने खूबसूरत लहलाते हुए बागात को बदसायका बागों के अंदर
तब्दील फरमा दिया। वो परवरदिगार आलम की जात थी, वो कौन सी जात थी जिसने खुद इस अमर का ऐलान फरमा दिया। जारा बल्लाहु मसलन करियतन कानत आमिनतम मुतमईना याती हरिस्कुहा रागदम मिन कुल्ली मकानिन फकफरत बि अनुमिल्ला फअज़ाकहल्लाहु लिबासल जुई वल खौफ बिमा कानू यसनाउन। कि एक बस्ती के पास अमन भी था, इत्मीनान भी था, रिज़्क भी था, जब उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की फअज़ाकहल्लाहु लिबासल जुई वल खौफ बिमा कानू यसनाउन, अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे अमन को ले लिया, उनके ऊपर खौफ को मुसल्लत कर दिया, अल्लाह ने उनसे रिज़्क को ले लिया, उनके ऊपर भूख को मुसल्लत कर दिया। हजरात ग्रामी कदर ये सीलाब, ये वायरस, ये जुएं, ये टिड्डी दलों के अजाब, ये मेंढक, ये खून, हजरात ग्रामी कदर तुम इनकी अपने अपने तबी मुहर्रकात पे गौर करते हो, लेकिन मैं रूहानी मुहर्रकात पे गौर करता हूँ, इसलिए कि मेरा कुरान मुझे ये बात समझा रहा है, अल्लाह का कलाम हमें ये बात समझा रहा है कि आले फिरौन के ऊपर जुओं का अजाब आया, खून का अजाब आया, टिड्डी दिलों का अजाब आया, कहत का अजाब आया, तूफान का अजाब आया, खून का अजाब आया। हजरात ग्रामी कदर वो अजाब को दावत देने वाली कौन सी चीजें थी, वो अल्लाह की नाफरमानियां थी। मैं आज भी ये बात कह देना चाहता हूँ, आखिरत की कामयाबियां इंशाल्लाह मिलेंगी, जरूर मिलेंगी, लेकिन हजरात ग्रामी कदर दुनिया के अंदर वबाएं भी टलेंगी, दुनिया के अंदर वायरस भी टलेगा, दुनिया में बैक्टेरिया भी टलेगा, एक ही रास्ता है, जो रास्ता अल्लाह की ताबेदारी का रास्ता, अल्लाह की फरमाबरदारी का रास्ता। हजरात ग्रामी कदर कोरोना वायरस का जिक्र हम नवंबर से सुन रहे हैं, आज कौन सा दिन है, जून है, दुनिया की सैकड़ों लेबोरेटरियों के अंदर इस वायरस के बारे में गौर और फिक्र जारी है, लेकिन डॉक्टर आजिज आ गए हैं। वो कौन सी चीज है जिसने इलम को आजिज कर दिया, जिसने तबी तिब के माहरीन को लाजवाब कर दिया, वो कौन सी चीज है जिसने माहरीन तिब को बेबस कर रखा है। हजरात ग्रामी कदर वो अल्लाह का अजाब है, वो अल्लाह की पकड़ है, वो अल्लाह की गिरफ्त है, वो अल्लाह की आजमाइश है। यकीनन कोरोना वायरस हर शख्स के पर अल्लाह का अजाब बन के नहीं आया, तंबी बन के भी आया है, आजमाइश बन के भी आया है, लेकिन हजरात ग्रामी कदर इसका इस हद तक बरकरार रहना, इसका इस हद तक फैल जाना, इसका घर घर में दाखिल हो जाना और लोगों का इसके खौफ के साथ हबत के अंदर मुब्तला हो जाना और लोगों की सांसों का उखड़ जाना, इस बात के ऊपर दलालत करता है। इसको दूर करने वाली एक ही जात है, जो अला कुल्ली शयइन कदीर की जात है, जो फालुल लिमा युरीद की जात है, जो सरीउल हिसाब की जात है, जो शदीदुल इकाब की जात है। हजरात ग्रामी कदर मैं यकीन से यह बात कहता हूं, जितना जोर हमने एहतियाती तदाबीर के ऊपर दिया, मैं एहतियाती तदाबीर का मुहालिफ नहीं, जब भी मैं ये बात करता हूं दर हकीकत आपके जमीरों के ऊपर दस्तक देने के लिए करता हूं। हजरात ग्रामी कदर हम डिस्टेंसिंग पर जोर देते रहे, हम मास्क के पहनने के ऊपर जोर देते रहे, जिसने पहनना है हम उसको पहनने से नहीं रोकते। हजरात ग्रामी कदर एहतियात करनी है जरूर करें, लेकिन एक बात के ऊपर भी गौर करें, हजरात ग्रामी कदर कोरोना का हालिक कौन है, कोरोना का मालिक कौन है, कोरोना को पैदा करने वाला कौन है, कोरोना को मुंतशिर करने वाला कौन है, रब्बे कदीर है, अला कुल्ली शयइन कदीर है, फालुल्ली मा युरीद है। हजरात ग्रामी कदर उसके अजाब के अंदर, उसकी गिरफ्त के अंदर जब इंसान पकड़ा जाता है, इन्ना बदशा रब्बी का लशदीद, फिर उसकी पकड़ इंतहाई शदीद है। हजरात ग्रामी कदर हम बड़े बड़े हाथियों को सुना करते थे, बड़ी बड़ी परिंदों को, बड़े बड़े दरिंदों का सुना करते थे। हजरात ग्रामी कदर आज अनदेखे वायरस ने, जो कि हयातियात के इलम के मुताबिक जिसके जानदार होने के अंदर भी शुबा है, जिसके जानदार और बेजान होने के अंदर भी डिबेट है, उसने पूरी इंसानियत को आज पकड़ा हुआ है। किसके अमर से पकड़ा हुआ है? अल्लाह कमुल हाकिमीन के अमर से पकड़ा हुआ है, फालुल्ली मा युरीद के अमर से पकड़ा हुआ है, सरीउल हिसाब के अमर से पकड़ा हुआ है, शदीदुल इकाब के अमर से पकड़ा हुआ है। हजरात ग्रामी कदर कोरोना वायरस से शिकंजे से निकलने के लिए हमने हर तदबीर को आजमा लिया। हजरात ग्रामी कदर इमरान खान एंकर मेरा दोस्त है, वो कहता है मैं तो घर के अंदर दाखिल भी सीढ़ी के जरिए होता था। हजरात ग्रामी कदर मेरी मां बहन तो ईद के मौके के ऊपर भी उन्होंने शॉपिंग भी नहीं की, लेकिन कोरोना वायरस फिर भी उसके ऊपर भी हमलावर हो गया, उसके घर वालों के ऊपर भी हमलावर हो गया। सुहेल बड़ाइच भी हमारा दोस्त है, हजरात ग्रामी कदर वो ये बात कहता है इन अय्याम के अंदर मैंने मुलाकातें भी नहीं की, मैंने लोगों से राब्ते भी छोड़ दिए, लेकिन कोरोना वायरस ने मुझको भी पकड़ लिया। ये वही बात है जिसका जिक्र मैंने गुज़श्ता खुतबात जुमा में किया था, ये वायरस अल्लाह के हुक्म से जिसको चाहेगा पकड़ लेगा, अल्लाह के हुक्म से जिसको चाहेगा छोड़ देगा, और पकड़ने के बाद किसी को झंझोड़ के छोड़ देगा, और पकड़ने के बाद किसी को मार के छोड़ देगा, और पकड़ने के बाद किसी को थोड़ा सा छू के छोड़ देगा। हजरात ग्रामी कदर ये हमला करता है, अल्लाह के अमर से हमला करता है, ये अपनी सिमत को
تبدیل کرتا ہے اللہ کے حکم سے سمت کو تبدیل کرتا ہے یہ مارتا ہے اللہ کے حکم سے مارتا ہے یہ چھوڑتا ہے اللہ کے حکم سے چھوڑتا ہے یہ جھنجھوڑتا ہے اللہ کے حکم سے جھنجھوڑتا ہے حضرات گرامی قدر میں کتنا بڑا ظالم ہوں میں کتنا بڑا نادان ہوں مجھے معمولی سا وائرس تو نظر آتا ہے لیکن مجھے اپنے پہاڑوں جتنے گناہ نظر نہیں آتے مجھے پہاڑوں جتنی نافرمانیاں نظر نہیں آتی حضرات گرامی قدر آج آئسولیشن کا عذاب تو مجھے نظر آ رہا ہے کل تک میں نے اپنی آئسولیشن کے پر کیوں غور نہیں کیا میری آئسولیشن کس انداز میں تھی کیا میں تہجد گزار تھا کیا میں شب زندہ دار تھا کیا میں اللہ کی پوجا کرنے والا تھا نہیں نہیں میری تو جو راتیں تھیں میری جو تنہائیاں تھیں وہ تو موبائل کے اوپر شہوت رانی میں گزر رہی تھیں میں گندی تصویروں کو دیکھ رہا تھا میں غیر محرموں سے پینگے بڑھا رہا تھا میں آئسولیشن کے اندر اللہ کی نافرمانیاں کر رہا تھا اللہ نے مجھے ایسے گرفت کے اندر پکڑا ہے کہ آج آئسولیشن کا عذاب جو ہے انسانوں کے اوپر مسلط ہو چکا ہے حضرات گرامی قدر مریض جو ہیں کراہ رہے ہیں مریض گھبرا رہے ہیں کوئی ان کو تسلی دینے والا بھی موجود نہیں ہے جب کوئی مریض کرونا وائرس کا مریض بن جاتا ہے لوگ اس سے چہرہ چھپا کے بھاگ نکلتے ہیں حضرات گرامی قدر اس کی وجہ کیا ہے حضرات گرامی قدر جو نہ تھا خوب بتدریج وہی خوب ہوا حضرات گرامی قدر آج ہم اس ابتلا کا اگر شکار ہوئے اللہ کے حکم سے شکار ہوئے اللہ کے اذن سے شکار ہوئے حضرات گرامی قدر یہ تو دنیا کی بات ہے آخرت کے انگاروں پر غور کرو آخرت کی تپش پہ غور کرو آخرت کے عذاب پہ غور کرو زری کی جھاڑی پہ غور کرو زکوم کے درخت پر غور کرو حضرات گرامی قدر آخرت کا عذاب تو اس سے بھی شدید ہے آخرت کی گرفت تو اس سے بھی خطرناک ہے آخرت کی پکڑ تو اس سے بھی زیادہ شدید ہے حضرات گرامی قدر اس پکڑ سے نکلنے کا راستہ گناہوں سے اجتناب کا راستہ پہلا راستہ توبہ استغفار کا راستہ جس کے بارے میں ایک ہی دلیل کافی ہے یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا اے میرے بندو جو اپنی جانوں پہ ظلم کر چکے ہو میری رحمت سے نا امید نہیں ہونا میں سب گناہوں کو معاف کر دوں گا آپ توبہ لے کے آئیں ایمان لے کے آئیں عمل صالح لے کے آئیں قتل ہو شرک ہو زنا جیسے بڑے بڑے گناہ بھی کیوں نہ ہوں الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فاولئک